भी कोर कमेटी के मेंबर ताऊ जी भी कई बार आए हैं, हम लोग हमेशा डिस्कस करते हैं। और मैं तो कह रहा हूं मेरे सामने, मैंने अपनी आंखों के सामने उस संगठन को ऊंचा उठते देखा है। कितनी बात होगी, भीम आर्मी को आज तक 5-6 साल चलते हुए हो गए होंगे, सभी लोग सहमत है ना। लेकिन अगर आज चंद्रशेखर की एक आवाज आ जाए तो जिले में आग लग जाती है। क्या लग जाती है? आग लग जाती है। हम आग लगाना तो छोड़ो, एक चिंगारी पैदा करना नहीं जानते, ये हमारी हालत हो गई है। किस बात के लिए हम क्षत्रिय हैं? एक क्षत्रिय हमारा सड़क पे मार खा रहा होता है, एक क्षत्रिय हमारा पेट रहा होता है, एक क्षत्रिय का गांव में